नगर निगम नगर निगम वक्फ परिषद नगर निगम नरेंद्र मोदी क्या क्या करा? जी हम वार्ड नंबर 30 से आए हुए हैं। सामुदायिक भवन के पीछे है जो कच्ची मालिया, वहाँ पर अभी तक 3-4 फीट पानी भरा हुआ है। तो हमने सबको अवगत करवा दिया, लेकिन अभी कोई हमारी सुनवाई नहीं हो रही है। वहाँ पर हम सड़क के लिए धरना दे रहे हैं कि एक सड़क बन जाए, वहाँ जो पानी भरा हुआ है वो पानी निकल जाए, हमें कोई सुविधा मिल जाए, लेकिन कोई हमारी सुनवाई नहीं कर रहा है। हमें ये समझ ही नहीं आ रहा है कि करना क्या है। हमने एप्लीकेशन लिखित में देना है, हमने लिखित में दे दिया। हमसे जो कार्रवाई एक जागरूक नागरिक होने के नाते जो हम कार्रवाई कर सकते हैं वो हम कर रहे हैं। स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं कि पार्षद को बताना है, आयुक्त को बताना है, जहाँ नगर निगम जाना है, जो भी प्रशासन को बताना है बता रहे, लेकिन वो हमारी कोई सुनवाई नहीं कर रहे। उन्होंने साफ कह दिया रोड बनेगी या नहीं ये भी पता नहीं है। वहाँ पर 4 फीट पानी बिना बारिश के भरा रहता है। वहाँ पर अभी हमने मड पंप के लिए किसी ने मड पंप नहीं भेजा है। वहाँ पर सारे जो भी जीव जंतु पल रहे हैं वहाँ पर साफ दिखाई दे रहे हैं, कछुए केचुए जो दिखना है सब दिख रहे हैं। बच्चों को एक महीने हमको छुट्टी करवानी पड़ रही है। तो ये क्या फॉल आउट है? अब हमको प्रशासन से केवल एक फॉल आउट चाहिए कि आप वहाँ पर एक सड़क बना के हमको एक सुविधा प्रदान करें। हमको भी पता है कि एक दिन में सड़क नहीं बनेगा, लेकिन भर्ती तो डलवा सकते हैं, वो मड पंप तो लगवा सकते हैं, दवाई तो डलवा सकते हैं, लेकिन कोई संतोषप्रद कोई जवाब नहीं मिल रहा है हमको कि ये होगा। सुनीता सिंह। आज हमने कलेक्टर को ज्ञापन दिया है। महादेव नगर 30 नंबर वार्ड में 1 साल से काम नहीं हो रहा। वहाँ पर इतने पानी भरे हुए, रोडें टूटी हुई है, हर गरीब बच्चा स्कूल जाने से डर रहा है, सांप बिच्छू का डर है। सरकार के पास बजट भी आया, पर ये पैसे लगाने को तैयार नहीं है। मैं इसलिए चाहता हूँ इनका काम अगर काम नहीं हुआ तो श्री राम सेना उग्र आंदोलन करेगी और भूख हड़ताल पर बैठेगी। उसकी जवाबदारी प्रशासन की होगी। श्री राम सेना हिंदुस्तान राष्ट्र के प्रभारी देवला